क्या आपको जोरदार जुकाम हुआ है जो जाने के नाम ही नहीं ले रहा, तो हमारे बताए हुए ये नुस्खे फटाफट अपनाएं। आपको जुकाम की समस्या में जल्द ही राहत मिलने में मदद मिलेगी। जुकाम होने पर काली मिर्च, गुड़ और दही मिलाकर खाएं। इससे बंद नाक खुलती है। रोज रात को उबाल उबाल कर आधा किया हुआ गुनगुना पानी पीने से जल्दी फायदा होगा। सौंठ, पिप्पली, बेल का गुदा और मुनक्का को एक चौथाई होने तक पानी में उबालें। इसे छानकर उतना ही सरसों का तेल डालकर फिर उबालें। जब पानी हवा में उड़ जाए तब इसे ठंडा कर लें। फिर इस मिश्रण की एक बूंद नाक में डालें। ऐसा करने से जुकाम की लगातार चलने वाली छींकें बंद होगी। दूध में जायफल, अदरक तथा केसर डालकर खूब उबालें। जब आधा हो जाए तब गुनगुना करके पिएं। जुकाम में तुरंत राहत मिलेगा। 7-8 काली मिर्च को घी में तड़का लें और फटाफट खाते जाएं। ऊपर से गर्मागर्म दूध या पानी पिएं तो जुकाम से लड़ने की शक्ति बढ़ेगी और कफ खुलेगा। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा हाशमी.com चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।